नमस्कार दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कुछ फिटकरी का इस्तेमाल जिससे आपको कुछ फ़ायदे मिल सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं। दोस्तों फिटकरी का इस्तेमाल लगभग सभी घरों में किया जाता है। इसमें ज़्यादा मात्रा में एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। अगर कभी शरीर में किसी हिस्से पर चोट लग जाए या शरीर का कोई हिस्सा जल जाए तो वहाँ पर फिटकरी लगाने से तुरंत आराम मिल जाता है। फिटकरी में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण घाव को जल्दी भरने में मदद करते हैं। इसके अलावा फिटकरी के इस्तेमाल से पानी को भी शुद्ध किया जा सकता है। फिटकरी हमारी सेहत को बहुत सारे लाभ पहुंचा सकती है। आज हम आपको फिटकरी के फ़ायदे के बारे में बताएंगे। बहुत से लोगों को सांसों से बदबू आने की समस्या होती है। बहुत बार इसके कारण लोगों के सामने शर्मिंदगी भी महसूस होती है। ऐसे में अगर आप फिटकरी को नेचुरल माउथ वॉश की तरह इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको सांसों की बदबू से छुटकारा मिल सकता है। इसके लिए इसे पीसकर पानी में मिलाइए और इसे पानी में एक दिन में 2 से 3 बार कुल्ला करिए। ऐसा करने से आपकी सांसों में आने वाली बदबू दूर हो जाएगी। अक्सर मौसम के बदलाव के कारणों लोगों को सर्दी की समस्या हो जाती है जिससे उनके सीने में कफ जमा हो जाता है। कफ से छुटकारा पाने के लिए फिटकरी को पीसकर उसका पाउडर बना लीजिए और इसमें शहद मिलाकर चाटने से खांसी बंद होगी और सीने में जमा कफ भी पिघलकर बाहर निकलने लगेगा। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी और उपाय अच्छे लगे हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।